ओम शांति। इंग्लिश ट्रांसलेशन ऑफ वीसीडी नंबर 3590। क्लैरिफिकेशन डेट 24 अप्रैल 2021। क्लास चल रहा था 18/9/1968 बुधवार को, छठी पीस की मध्याह्न की बात चल रही थी। मॉर्निंग क्लास डेटेड 18/9/1968 वॉज गोइंग ऑन। वी वर डिस्कसिंग द टॉपिक एट द एंड ऑफ द मिडिल पार्ट ऑफ द सिक्स्थ पेज ऑन वेडनेसडे। जब मैं आता हूँ तो इनको ही पहले चढ़ाना है। When I come, I have to uplift these ones first of all. तो कितना बैठ करके सहज बच्चों को समझाते हैं, और जो समझने वाले हैं वो तो समझ ही जाते हैं। How easily he sits and explains to the children, and those who are to understand certainly understand it. आगे चल करके तो बहुत बच्चे समझेंगे, जानेंगे कि मौत आया कि आया सिर पर। Many children will understand in future. They will realize that death is hovering overhead. पीछे तो जल्दी जल्दी समझते जाएंगे। Later on, they will continue understanding quickly. मीठे मीठे बच्चों, अपन को सुधारते रहो अच्छी तरह से। Sweet children, keep improving yourself properly. और सर्विस में लगे रहो। And stay engaged in service. जानते हो सुधार की निशानी क्या है? Do you know what is the sign of improvement? सबकी कला तेरे बहाने सर्व का भला। Everyone benefits through you when you are in a stage of increasing celestial degrees. तो सर्व की सर्विस करेंगे, लगे रहेंगे तो भाई सर्विस, दूसरे को आप समान बनाना, वही है दूसरों की सर्विस करना। When you do the service of others, when you stay engaged in others' service, so brother, service is to make others equal to you. That itself is doing service of others. और बाप भी तो वही धंधा करने आए हैं। And the father has also come to carry out that same business. है? आप समान बनाते हैं ना? He makes someone equal to him, doesn't he? निराकारी, निर्विकारी, निरहंकारी बनाते हैं ना? He makes him निराकारी, that is incorporeal, निर्विकारी, that is viceless, निरहंकारी, that is egoless, doesn't he? तुम बच्चों को भी वही धंधा करना है। You children also have to carry out that very business. और फिर ड्रामा के प्लान अनुसार ऐसे भी होंगे जो सर्विस नहीं कर सकेंगे। Then there will be such ones according to the drama plan who won't be able to do service. क्योंकि वहाँ नई दुनिया में नीचे ऊंचे पद भी तो है ना? It is because there are low and high positions in the new world, aren't there? तो कितना कोई ऊंच पद पा लेते हैं और कितना कोई नीच पद पहन लेते हैं। Many among them receive high positions and many attain low positions. तो फिर उन्नति तो सबको अपनी करनी चाहिए ना? So everyone should improve themselves, shouldn't they? तो जैसे स्कूल में खेल करना होता है। Just like in the school, they have to play. बच्चे होते हैं, उन्नति के लिए उछल आती है ही नहीं, बस उनकी बुद्धि में यही खेलना कूदना, यही घूमना फिरना है, खेल करना,
घर में जाना है, ये करना है, वो करना। There are such children who don't have enthusiasm for improvement at all. Just this playing and jumping, wandering about and playing, going to the house and doing this and that is in their intellect. ये भी ऐसे ही है। This is also the same. इनकी बुद्धि टिकती नहीं है बाप की तरफ। Their intellect doesn't stay focused towards the father. बाप तो बता देते हैं। खेलेंगे कूदेंगे तो होंगे खराब। The father certainly says, if you play and jump, you will become spoiled. पर बाप की पढ़ाई पढ़ेंगे तो होंगे ना बाप। And if you study the knowledge of the father, you will become a nawab, that is a governor of a town or a region. अब लायक ही नहीं है तो माया उड़ाई देती। Well, when you aren't worthy of it at all, Maya blows you away. इसलिए तो वो बाबा ने अच्छा समझाया ना कि भारत का कितना उत्थान और पतन होता है। That is why Baba has explained well, hasn't he? To what extent Bharat rises and falls? क्यों होता है? Why does it happen? भारत का ही उत्थान पतन क्यों बताते हैं, विलायत का क्यों नहीं बताते? Why does he speak only about the rise and fall of Bharat and why not of foreign lands? नहीं, सिर्फ भारत का बताते। No, he speaks only about Bharat. भारत एकदम ऊपर उठ जाते हैं और भारत एकदम नीचे जाते हैं। भारत राइजेस टू अ ग्रेट हाइट एंड भारत फॉल्स टू ग्रेट डेप्थ्स। उस बच्ची को वो जो सीढ़ी है ना वो बड़ी अच्छी है। फॉर दैट डॉटर दैट पिक्चर ऑफ द लैडर इज वेरी गुड। सीढ़ी में समझाओ। एक्सप्लेन ऑन द पिक्चर ऑफ द लैडर। समझाए कि भारत का ऊंचा जाना और भारत का पतित होना। यू शुड एक्सप्लेन अबाउट द राइज ऑफ भारत एंड अबाउट भारत बिकमिंग इम्प्योर। भारत का निर्विकारी बनना देखो कितना ऊंचा चढ़ जाता है। You should explain about Bharat becoming Nirvikari, that is viceless. Look how high it rises in becoming Nirvikari. 18, 9, 1968 की प्रातः क्लास का 7 बजे। 7th page of the morning class dated 18, 9, 1968. भारत जब नीचे जाता है तो फिर आस्ते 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 करके नीचे चले जाते। When भारत falls, he falls very very gradually. अभी जब नीचे बहुत हो जाते हैं फिर तो बाप को आना ही पड़ता है। Now when he falls extremely, the father has to come. फिर आकर के बाप इनको अच्छी तरह से समझाते हैं। Then the father comes and explains to this one properly. पेट का बाप ही समझाते हैं। The unlimited father himself explains to him. बेहद का बाप आए करके इनको बेहद की नॉलेज देते हैं। The unlimited father comes and gives this one the unlimited knowledge. किनको? है? लक्ष्मी और नारायण को देते हैं। To whom does he give it? He gives it to Lakshmi and Narayan. देखो, अभी तुमको ये मालूम हुआ है ना?
ये चक्कर है कितना फिरता है। Look, now you came to know this, didn't you? You came to know how many times this wheel rotates. है सिर्फ 5000 वर्ष की आयु। The duration is just of 5000 years. और वो लोग भक्ति मार्ग में देखो क्या बोल देते हैं। And look what do those people say in the path of bhakti? 84 जन्मों को 84 लाख जन्मों में जाती है। They have mentioned the 84 births to be 84 lakh births. भगवान के लिए बाप कहते हैं बाबा तो पतित पावन है। The father says for God, Baba is certainly the purifier of the impure. शिव बाबा हमारा बाबा है। शिव बाबा is our बाबा। अभी उनके लिए तुम कहेंगे पत्थर ठिकर भीतर में या कोई कच्छ मच्छी में आते हैं। Now, will you say for him that he comes in some stone, wall and lump of soil or in some turtle and fish? तुम बच्चों में से कोई भी नहीं कहेगा ना बच्चे। No one amongst you children will say this, will you? तो देखो तुम्हारी बुद्धि तुमको बाप ने सिखलाया है। Look, it is your intellect. The father has taught you this. तो तुम उन लोगों को जो गालियां बकते हैं ग्लानी करते हैं तुम तो अभी उनको देख करके ग्लानी नहीं करते हो। So, those who abuse, who defame you, now you certainly don't defame them when you see them. क्योंकि अभी देखते हो कि बाबा की बहुत ग्लानी है। It is because now you see that Baba is defamed a lot. तो भी बाप समझाया है कि मेरे ऊपर उपकार अपकार करते हो तो भी तुमको सन्मुख कहते हैं। Still, the father has explained, you affront me, still I say in front of you. कि मेरा भक्ति मार्ग में तुमने कितना अपकार किया है, फिर भी तो अपकारी के ऊपर उपकार करना होता है ना। That you affronted me so much in the path of bhakti, still we have to show kindness to those who harm us, shouldn't we? तो जैसे बाप करते हैं तुम बच्चों को भी फॉलो फादर करना है। What the father does, you children also have to follow the father. शिक्षा देते हैं कि मैं देखो तुमने कितना अपकार किया। He teaches you. Look, how much you have affronted me. इस बात को बरोबर समझते हो ना? You certainly understand this, don't you? कल तुम मुझे गाली देती थी। Yesterday, you used to abuse me. कल तुम कहते थे कि भगवान कण कण में है, भगवान कुत्ता बिल्ली कच्छ मच्छ अवतार लेते हैं। Yesterday you said God is present in every particle. God incarnates in the form of a dog, a cat, a turtle and a fish. कल तुम बोलते थे ना? You used to say yesterday, didn't you? कल माना ही इसी जन्म में। Yesterday means in this very birth. और अभी तो कहो तो नहीं कहते हो ना? Now, call me by those names. You don't say that now, do you? बाबा समझाया है बच्चों को।
कि ये सर्वव्यापी का ज्ञान बहुत रंग है। बाबा हैज एक्सप्लेन्ड टू द चिल्ड्रन दैट द नॉलेज ऑफ दिस ओमनीप्रेजेंस इज एक्सट्रीमली रॉन्ग, क्योंकि ये इस ज्ञान ने सबकी बुद्धि को भटकाई दी है। इट इज बिकॉज दिस नॉलेज हैज मेड एवरीवन्स माइंड वांडर। इसको ज्ञान तो कहना ही नहीं है, ये तो अज्ञान है, घोर अज्ञान। दिस शुडंट बी कॉल्ड नॉलेज एट ऑल, दिस इज इग्नोरेंस, कंप्लीट इग्नोरेंस। तो वो देखो जो बाप दिखाते हैं वो है राइटियस दुनिया। लुक दैट विच द फादर शोज इज द राइटियस वर्ल्ड, और ये फिर होती है अनराइटियस दुनिया। एंड दिस लेटर बिकम्स अनराइटियस वर्ल्ड। राइटियस माना ही सच ही सच। राइटियस इटसेल्फ मीन्स मियर ट्रूथ, और अनराइटियस माने जो सच नहीं है। एंड अनराइटियस मीन्स दैट विच इज नॉट ट्रू। तो फिर वो कूड़ा करकट झूठा ही झूठा। सो दैट गार्बेज रबिश इज एब्सोल्युटली फॉल्स। तो सतयुग को कहा जाता है राइटियस दुनिया। द गोल्डन एज इज कॉल्ड द राइटियस वर्ल्ड। और कलयुग को कहा जाता है अनराइटियस। एंड द आयरन एज इज कॉल्ड द अनराइटियस वर्ल्ड। यानी ये कलयुगी अनराइटियस दुनिया राइट नहीं बोलने वाली है। इट मीन्स दिस आयरन एज अनराइटियस वर्ल्ड इजंट गोइंग टू स्पीक व्हाट इज राइट। अभी तो पुरुषोत्तम संगम युग है। नाउ इट इज द पुरुषोत्तम कॉन्फ्लुएंस एज। इस युग में तो तुमको राइट बात ही सिखलाते हैं। He certainly teaches you the right thing in this age. मेरा बाप सच बात सिखलाते रहते हैं। The unlimited father keeps teaching you the true thing. Right बात सिखलाते रहते हैं। He keeps teaching you the right thing. बोलते हैं, देखो इस दुनिया में कोई भी तुमको सच नहीं बतलाता है। He says, look, no one in this world tells you the truth. मैं ही तुमको सच बतलाता हूँ। I alone tell you the truth. ये तुमने जो भक्ति की है, ये कथाएं रामायण की, भागवत की, फलानी तीरा, वो सच है क्या? That the bhakti which you have done, these stories of Ramayan, Bhagavat and so on, are they true? तो तुम तो अभी समझते हो कि अभी पुरुषोत्तम संगम युग में बाबा जो बताते हैं बरोबर बिल्कुल राइट बात है। Now you understand that whatever Baba explains in the Purushottam confluence age now is certainly absolutely right. भक्ति मार्ग में जो कुछ भी कर्म करते हो वो सब रावण, जानते हो कि रावण हमको अनराइटियस कराते। वॉट एवर एक्शंस यू परफॉर्म इन द पाथ ऑफ भक्ति ऑल ऑफ देम आर रॉन्ग, यू नो दैट रावण मेक्स अस डू द अनराइटियस एक्शंस। अब रावण अनराइटियस कराते हैं तो बुद्धि तो रावण की हो जाती है। When Ravan makes us perform unrighteous actions, the intellect becomes like that of Ravan. और अभी तुम्हारी बनी है ईश्वरीय बुद्धि। Now your intellect has become divine. और वो रावण की हो जाती है आसुरी बुद्धि। And the intellect of that Ravan becomes demoniac. तो फिर बाप बच्चों को फर्क पूछते हैं, देखो तुम जब आसुरी बुद्धि में आते हो तो तुम ये करते आए हो। द फादर आस्क्स अबाउट द डिफरेंस टू द चिल्ड्रन, लुक व्हेन एवर यू केम अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ अ डेमोनिक इंटेलेक्ट यू हैव केप्ट डूइंग दिस। अभी मैं तुमको ईश्वरीय बुद्धि देता हूँ। नाउ आई गिव यू दिस डिवाइन इंटेलेक्ट।
तो तुम देखो क्या करते हो. सो लुक व्हाट डू यू डू. भगवान को शरण जाती बताते हो. यू से दैट गॉड इज ओमनी प्रेजेंट. है नहीं. नो. तो कहते हो भगवान तो एक व्यापी है. यू डू से दैट गॉड इज प्रेजेंट इन वन. भक्ति मार्ग में ये सभी छी छी काम करते. दे डू ऑल दीज डर्टी एक्शंस इन द पाथ ऑफ भक्ति. उस भक्ति में अभी भी छी छी काम हो रहे. Dirty actions are being performed even now in that path of bhakti. देखो, तुम भी आसुरी बुद्धि में वाम मार्ग में चले गए थे. Look, you also have followed the वाम मार्ग under the influence of the demonic intellect. वाम मार्ग is the left path. देखो बाप ने समझाया ना कि देवताएं कैसे वाम मार्ग में जाते हैं. Look, the father has explained, hasn't he, how the deities followed Vam Marg. तो यही कहा जाएगा ना कि देवताएं देवात्माएं Vam Marg में गईं. This itself will be said that deities, the deity souls, followed Vam Marg. देवताएं माना देवताएं छत्र वगैरह सब पड़े रहते. Deities means they have the divine canopies etc. तो छत्र सहित दिखलाया कि देखो विकार में जाते. It is shown that they indulged in vices along with that canopy. क्यों? Why? ज्ञान नहीं है तो कहेंगे अज्ञानी देवताएं वाम मार्ग में जाते. They don't have knowledge. So, it will be said that the deities are ignorant. This is why they follow the Vam Marg. Vam Marg माने उल्टा मार्ग. Vam Marg means the opposite path. कहाँ पवित्र प्रवृत्ति मार्ग है. कहाँ ये मूत बनी थी छी छी होते जाते. There is a world of difference between the pure household path and these ones who continue to become dirtied by the urine of lust. फिर उनको देवता तो नहीं कहा जाता है. Then they aren't called deities. उनको मनुष्य कहा जाता है ना. They are called human beings, aren't they? मनुष्यों का तो मन ही चंचल होता है. The mind of the human beings is certainly inconstant. इंद्रियां कितनी चंचल हो जाती. How inconstant the इंद्रियां become. ये बात बच्चे समझ गए हैं. The children have understood this. वो पुरानी दुनिया भी अभी की है मनुष्यों की दुनिया. That old world is also the present day world of human beings. मनुष्यों को नरक कहा जाता है. Human beings themselves are called नर. नरक की दुनिया है. It is the world of hell, नरक. नर ही नरक बनाता है. नर अलोन मेक्स नरक. और वो थी देवताओं की दुनिया. एंड दैट वाज द वर्ल्ड ऑफ डीटीज. और तो कोई फर्क नहीं है ना. देयर इजंट एनी अदर डिफरेंस इज देयर. देवताओं की बुद्धि स्थिर होती है. द डीटीज हैव अ स्टेबल इंटेलेक्ट. मन भी स्थिर होता है. द माइंड इज ऑल्सो स्टेबल. एकाग्र होता है ना. It is focused, isn't it? बाबा ने बताया राधा की दृष्टि कृष्ण में डूबेगी कृष्ण की दृष्टि राधा में डूबेगी. चंचल तो नहीं होती है ना. बाबा has said that Radha will exchange drishti with Krishna and Krishna will exchange drishti with Radha. It doesn't become inconstant, does it? विविचारी दृष्टि तो नहीं होती है ना. It doesn't become adulterous, does it? तो देखो देवताओं की दुनिया में और आज के पतित विकारी मनुष्यों की दुनिया में फर्क तो है ना. सो लुक देयर इज सर्टेनली अ डिफरेंस बिटवीन द वर्ल्ड ऑफ द डीटीज एंड टुडेज इम्प्योर विशियस वर्ल्ड ऑफ द ह्यूमन बीइंग्स इजंट देयर. ये मनुष्य हैं. वो देव आत्मा. दीज आर ह्यूमन बीइंग्स एंड दे आर डीटी सोल्स. दिव्य आत्मा कहेंगे.
दे विल बी कॉल्ड डिवाइन सोल्स। अभी तो इस दुनिया में मनुष्य ही मनुष्य है। नाउ देर आर न्यूमरस ह्यूमन बीइंग्स इन दिस वर्ल्ड। इन मनुष्यों को कभी भी देवता नहीं कह सकते। दीज ह्यूमन बीइंग्स कैन नेवर बी कॉल्ड डीटीज। देवी देवता नहीं कह सकते तो भगवान भगवती कहाँ से कहेंगे? When they can't be called Devi and Devta, that is deities, how will they be called God and Goddess? और आधा कल्प सत्युग त्रेता में उनको देव देवता कहा जाता है। And they are called Devi and Devta for half a kalp in the golden age. अब वो सत्युग त्रेता में हैं तो वो भी मनुष्य। Well, they too are human beings in the golden and silver age. कहेंगे सुधरे हुए मनुष्य हैं। It will be said that they are reformed human beings. दैवी गुण वाले हैं। They are the ones with divine virtues. उनकी मन बुद्धि कोई व्यभिचारी तो नहीं होती है। Their mind and intellect isn't adulterous at all. ये फिर आसुरी गुण वाले बन पड़े हैं। These ones have become the ones with the demoniac traits. तो देखो ईश्वरी गुण वाला और आसुरी गुण वाले। So look, there are the ones with divine qualities and the ones with demoniac traits. तो ये बातें ईश्वर बैठ करके सिखलाते हैं। आसुरी गुण में और ईश्वरीय गुण में कितना अंतर है। God sits and explains all these topics that there is so much difference between the demonic and divine qualities. ईश्वरी बैठ करके सिखलाते हैं ना। God himself sits and explains these things, doesn't he? अभी फिर कृष्ण को थोड़े ही ईश्वर कहेंगे। Now, Krishna won't be called God. इतने यादगार मंदिर कृष्ण के बने हुए हैं। So many यादगार temples of Krishna have been built. देश विदेश में भी बन रहे हैं। They are also being built in the country and abroad. उनमें जाको देखो कृष्ण तो बच्चे के रूप में बैठा हुआ है। Go and see that Krishna is sitting in the form of a child in those temples. तो किस बात की यादगार है? Then, It is the yadgar of what? बच्चा बुद्धि था ना, तो ये भूल है ना? He was the one with the childlike intellect, wasn't he? So this is a mistake, isn't this? ये बच्ची ये कज़े भूल है, भक्ति मार्ग में ये सब भूल होनी ही चाहिए। Daughter, this is the only one mistake. All these mistakes. Should certainly be committed in the path of bhakti. तो इतनी भूल करते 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 फिर देखो इसके पीछे कितनी भूलें हो जाती। So by committing these mistakes gradually, look how many mistakes are committed after it. बिल्कुल ही बाबा बोलते हैं इतनी भूलें करते हैं जो मेरे को ही कितनी गाली दे दे करके मेरे को बिल्कुल खलास कर दिया। Definitely, Baba says they commit so many mistakes that they have completely destroyed me by abusing and defaming me a lot. क्या निराकार विराकार कुछ भी होता ही नहीं। भगवान निराकार नहीं होता। धर्म पिता है तो निराकारी होते। What? By saying that there isn't any incorporeal one at all. God isn't incorporeal. The religious fathers are incorporeal. लेकिन भगवान निराकारी नहीं है। But God isn't incorporeal. अब इस चक्कर में तुम बच्चों को आना ही पड़ेगा। Now, you children will have to come in this cycle. क्यों? ये drama बना हुआ है। Why? This drama is made this way.
There isn't the question of doing Tawbah Tawbah in this at all. Tawbah Tawbah means vowing to sin no more or repenting. क्या कि बाबा अब हम ऐसा किसी कल्प में नहीं करेंगे. तौबा आगे भक्ति मार्ग में करते थे, तौबा भरते थे. What? That so that you say, Baba, I won't do this in any kalp. Earlier you used to repent in the path of bhakti. You used to repent. बार बार पाप कर्म कर करके फिर तौबा करते. You performed sinful actions again and again and vowed not to sin anymore. अभी तो तुम पुण्य कर्म ही करेंगे. Now you will perform only the actions of merit. उस कर्म करने में फिर अभी कोई तौबा करने की बात ही नहीं. Now there is no question of repenting in performing that action at all. ना कोई बाप को याद करना पड़ेगा तुमको भविष्य में. नई दुनिया में तुम बाप को याद करेंगे क्या? Neither will you have to remember the father in future. Will you remember the father in the new world? है? तुमको तो बता दिए. क्योंकि यहाँ तो याद करते ही हो. It was said to you because you certainly remember him here. जानते हो कि अभी हम पतित हैं. You know that you are impure now. तो देखो जन्म जन्मांतर तुमको कितना याद करने का आया कि बाप को याद करे. जानते ही नहीं थे तो याद कैसे करेंगे. So look, how much did you feel in every birth that you should remember the father? Well, when you didn't know him at all, how would you remember? सर्वव्यापी का ज्ञान बुद्धि में बैठे. The knowledge of omnipresence sat in the intellect. अभी देखो बाप ने आकर के कितना समझाया. Now look how much the father has explained to you after coming here. तो ये 60 जन्म तुमने ये सब किया. भक्ति मार्ग की कितने भूलें की. You did all these in 63 births. You committed so many mistakes in the path of bhakti. बाकी 21 जन्म जब तुम थे नई दुनिया में, वहाँ भी आधा कल्प भले जन्म तो मिलता है ना, फिर ये भक्ति मार्ग में पुरानी दुनिया में ये जास्ती जन्म क्यों मिलते हैं? As for the rest, when you were in the new world for 21 births, you do have births for half a kalp there too, don't you? Then why do you have more births in the path of bhakti in the old world? कारण क्या हुआ? What is the reason for this? क्योंकि देवताएं उतने भोगी नहीं होते थे. It is because the deities weren't bhogi to that extent at all. होते थे, वो तो ज्ञान इंद्रियों से ही हल्के भोगी होते थे. Were they that bhogi? They were bhogi to a lesser extent only through the Gyanindriya. तो धीरे धीरे नीचे उतरे तो लंबी आयु होती थी. और यहाँ? So they descended slowly and they had long life. And here? यहाँ तो कर्म इंद्रियों से कितने भोगी बन पड़े हैं, कितने व्यभिचारी. Here, how bhogi they have become through the Karmendriya. They have become so adulterous. यहाँ थोड़े जन्म नहीं होते हैं, यहाँ तो बहुत जन्म हो जाते हैं. They don't have fewer births here. They have many births here. कहाँ सतयुग त्रेता में 21 जन्म और कहाँ द्वापर कलयुग में 3 गुण हुए कि नहीं? Where on one hand they have 21 births in the golden and silver ages. And where on the other hand, they have 3 times more births in the copper and iron ages. Isn't it so? तो योगी में और भोगी में इतना vast difference. So,
देयर इज सच अ वास्ट डिफरेंस बिटवीन अ योगी एंड अ भोगी. योगी हो मन पवित्र. इफ ही इज अ योगी ही वुड बी प्योर. तो देखो इन्हें कृष्ण को भी योगेश्वर कहा जाता है. कहा जाता है ना. सो लुक दिस कृष्ण इज ऑल्सो कॉल्ड योगेश्वर. ही इज ऑल्सो कॉल्ड दैट इजंट ही. है भी क्यों लगाई दी है. वाई वॉज ऑल्सो एडेड. कहा की यादगार. इट इज द यादगार ऑफ विच प्लेस. पुरुषोत्तम संगम युगी कृष्ण की बात है ना, न कि सती की कृष्ण की बात है. इट इज अबाउट द पुरुषोत्तम कॉन्फ्लुएंस एज कृष्ण इजंट इट. और इज इट अबाउट द गोल्डन एज कृष्ण. ईश्वर से योग सीख कर करके याद की यात्रा और पढ़ाई. पढ़ाई की ना, देखो पढ़ाई कर करके वो ऐसा बना हुआ है. लर्निंग योगा फ्रॉम गॉड He learned the journey of remembrance and did the study. He studied, didn't he? Look, he became this by studying. तो वो सच भी कृष्ण तो नहीं है ना. सोलह कला संपूर्ण कलाओं में बंद है मन नहीं. So he isn't the golden age Krishna, complete with 16 celestial degrees and bound in celestial degrees, is he? No. वो तो सूर्यवंशी कृष्ण है ना. He is सूर्यवंशी कृष्ण isn't he? वो सोलह कला संपूर्ण कलाओं में बंधा है मान कृष्ण तो उसकी आत्मा आगे जन्म में है ऐसे बनती है. His soul becomes Krishna complete with 16 celestial degrees and bound in celestial degrees in the next birth. He becomes that. तो उसकी आत्मा का तो अभी बच्चों को मालूम पड़ गया. क्या क्या मालूम पड़ गया कि क्या पार्ट है. सो द चिल्ड्रन केम टू नो अबाउट हिज सोल. व्हाट डिड द चिल्ड्रन व्हाट डिड दे कम टू नो व्हाट हिज पार्ट इज. है क्या पार्ट है अभी. व्हाट इज हिज पार्ट नाउ. ब्रह्मा का पार्ट है. हिज पार्ट इज ऑफ ब्रह्मा. सूक्ष्म वतनवासी का पार्ट. He has the part of the one who resides in the subtle world. अभी तो बाप ने तुम बच्चों को आके समझाया ना कि भाई है इस रथ के द्वारा तुमको पढ़ाना होता है. Now the father came and explained to you children, didn't he? Brother, I have to teach you through this chariot. है तभी तो गाया हुआ है भाई ब्रह्मा द्वारा नई दुनिया की स्थापना. Only then it is praised, brother, the establishment of the new world through Brahma. तो स्थापना हो रही है ना. So the establishment is taking place, isn't it? काहे की स्थापना हो रही है. नई दुनिया की स्वर्ग की हेवन की पैराडाइज की. Whose establishment is taking place? The establishment of the new world, of swarg, of heaven, and of paradise is taking place. क्योंकि तुमको अभी ऐसा स्वर्गीय दुनिया में जाने वाला देवी देवता बनना है. It is because you have to become such deities who go to the heavenly world. ओम ओम शांति.